मुझे पढ़ना जैसे एवरेस्ट चढ़ना अकेले जंग लड़ना I can't take it अब वेदांत तू देगा प्रॉब्लम से छुटकारा Take it. समझ हाँ आएगा तो मजा आएगा तो समझ आएगा बेस्ट टीचर्स के गाइडेंस में पढ़ना इजीयर होगा एग्जाम में होल लाइफ अब से हर स्टूडेंट विनर होगा समझ आएगा तो Vedantu, learn live online. To attend a free live class, download the app now. Doing, my dear children. Welcome to another super cool, super awesome and absolutely amazing session that we are going to be taking right now, right here on plant hormones. So, you all know, we have done the auxin before. We've already done this super amazing chapter called auxin. And now, we are going to do all the hormones in today's class. So, in the next 30-40 minutes, all the concepts are going to be clear. It's very important. Hormones के structures, hormone के important नाम और उनके absence और presence की वजह से कम presence ना हो कौन-कौन से diseases होती हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की super amazing class. This is definitely yours truly and in this class I'm going to be focusing on all other hormones except auxins. This is a super fun, super cool Telegram link in which you can join us and ask all your doubts, all your problems, your revision schedules, your timetable, note making, all of this and much more. Gets answered here. This is a cute, sweet little team. Small family of We Biotonic. Make sure you like, share and subscribe to our amazing channel. Chalo. Let's start. Plant growth regulators, plant hormones or phytohormones. Exam mein MCQ kisi bhi word se aa sakta hai. Growth regulator ki baat kar rahe to bhi matlab auxin, cytokine, gibberellin, ethylene. Right? Plant hormones ki baat kar rahe hai matlab to bhi usi cheez ki baat kar rahe hai. Phytohormones are nothing again but plant hormones. To wahi cheez hai bar bar usi cheez ki baat ki ja rahi hai. Ek cheez ke teen naam hai. Amar Akbar Anthony. Right? Plant growth regulators, plant hormones or phytohormones. So simple. Chalo. Let's start with gibberellic acid. तो ये रहा gibberellic acid का structure. अगर आप मेरे से पूछोगे, ma'am, structure important है? जी नहीं. क्या आप organic chemistry का exam दे रहे हैं? बिल्कुल नहीं. आप bio का exam दे रहे हैं? तो बिल्कुल भी structure important नहीं है. It is also known as gibberellic acids or GA. Around 1 to 100 type of gibberellic acids होते हैं. 22 days after being sprayed with a dilute gibberellic solution, this plant reached the size of a non-dwarf plant. तो ये देखिए टमाटर का प्लांट कितना प्यारा सा छोटा सा स्वीट सा बोनसाई प्लांट है इसके पास जिबरलिक एसिड नहीं है मतलब जिबरलिक एसिड क्या करवा रहा है इलोंगेशन तो इसको जिबरलिक एसिड से हाथ हमने स्प्रे कर दिया और अब देखिए ये कितना ज्यादा खली टाइप हो गया टमाटर का पौधा एकदम लंबा इट्स प्रोड्यूस्ड इन अपाइकल बड्स रूट्स यंग लीव्स एंड सीड एम्ब्रियोज एम्ब्रियोज में प्रोड्यूस होता है एम्ब्रियो में प्रोड्यूस होकर डॉर्मेंसी को ओवरकम करता है तो अगर आपके घर में चना राजमा ये सब किचन में पड़े हुए हैं और आपको चाहिए कि वो चने राजमा का पेड़ बन जाए झाड़ बन जाए वो ग्रो करने लग जाए तो यू हैव टू प्रोबेबली ट्रीटेड विद जिबरलिक एसिड इट ब्रेक्स द सीड डॉर्मेंसी कम ऑन राइट दिस इज द फॉर्मूला 1 to 100 के टाइप्स होते हैं कहां कहां प्रोड्यूस होता है एमसीक्यूज के लिए इंपॉर्टेंट है पाइकल बड्स रूट्स यंग लीव्स एंड सीड एम्ब्रियोज चलिए आगे बढ़ते हैं ओके So, gibberellins, usually हुआ क्या था? इनकी discovery कहां से शुरू हुई थी? Right? मैं आपको अच्छे से बताती हूँ. एक plan, blank side पे चलते हैं. चलिए. तो एक fungus थी. उस fungus का नाम था Gibberella fugicorae. Right? आपको पता है, usually जो fungus है, वो गीली जगह पे उगती है. तो एक fungus थी. उस fungus का नाम है Gibberella fugicorae. Correct. तो ये राइस प्लांट पैडी कल्टीवेशन जहां पे हो रहा था वहां उग रही थी बिकॉज पैडी आपको पता है स्टैंडिंग वाटर में उगता है तो पैडी को क्योंकि बहुत सारा पानी चाहिए होता है स्टैंडिंग वाटर में उगता है तो राइस या पैडी कल्टीवेशन में वहां पे फंगस उगी इस फंगस ने एक्टिव जिबरलिन प्रोड्यूस कर दिया और उस जिबरलिन की वजह से इंटरनोडल इलोंगेशन हो गई क्या हो गई इंटरनोड्स इलोंगेट कर गए नोन एज इंटरनोडल इलोंगेशन तो पौधा बहुत लंबा हो गया ज्यादा हवा चलने पे गिर गया और एंड में इवेंचुअली उस पर बिल्कुल भी पैडी नहीं लगा सो दैट इज वाई क्योंकि इतना लंबा हो गया लोगों को लगा इतना लंबा है तो बहुत सारा पैडी देगा पर वो इतना लंबा हो गया फाइनली हाइट की वजह से जैसे ही हवा चली वो गिर गया इट्स नोन एज बैकनी डिजीज और द फुलिश सीडलिंग डिजीज क्या कहते हैं इसको फुलिश सीडलिंग डिजीज चलिए इसकी कॉपी ले लीजिए आई मूव टू द साइड Is it clear? चलिए So it's called as the foolish seedling disease. Simple.
चलो तो अब मैं इसको एक बार आपको पढ़ा देती हूँ, फुली सीडलिंग डिजीज। राइस प्लांट्स, जैसे कि मैंने आपको बोला, क्योंकि राइस प्लांट्स पानी के पास उगते हैं, सो ये फंगस है जो वाटर में उगती है। फंगस यूजुअली सारी डैम्प एरियाज में उगती है, सो इसको यहां पे कर लेते हैं। और सबसे पहले मैं आपको दिखा भी देती हूँ, नॉर्मल प्लांट की हाइट देखो इतनी है, ये देखिए इतना। और ये राइस जो उग भी रहा है, ये गिर जाएगा पौधा हवा चलने पे, तो इवेंचुअली पूरी तरह इसको हार्वेस्ट हम नहीं कर पाएंगे। बैकेनी डिजीज और द फुलिश सीडलिंग, बेवकूफ सीडलिंग डिजीज। राइस प्लांट्स में उगती है डिजीज कॉल्ड द बैकेनी डिजीज और द फुलिश सीडलिंग डिजीज, कॉज्ड बाय द फंगस कॉल्ड इज जिबेरला फ्यूजिकोराई, रिजल्ट्स इन प्लांट्स दैट ग्रू ओवरली टॉल एंड स्पिंडली। स्पिंडली होता है बहुत पतले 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 लंबे हो गए। जिबरलिक एसिड मेड बाय द फंगस कॉज्ड राइस प्लांट्स टू overgrow. Later it was found that plants also make gibberellic acid. Gibberellic acid की वजह से internodal elongation हो गई. There are more than 100 gibberellin acids, जैसे मैंने अभी आपको बोला था, GA1, GA2, GA3, etc. in fungus and higher plants. Right? चलिए. So gibberellins have a variety of effects. आपको ये दिख रहा है? ये देखिए मटर कितना लंबा हो गया, कितने बड़े दानेदार मटर हो गए। तो अगर आप कभी नासिक में गए हैं in महाराष्ट्र, they produce a lot of wine there. So that plateau is very similar to the Napa Valley in United States of America, because of which the seed size really increases and becomes big. Correct everybody? So that is because of gibberellic acid being applied. So these are referred to as the Thompson seedless grapes. ये word में directly MCRT का use करो, Thompson. पी भी आ सकते हैं, थॉम्सन सीडलेस ग्रेप्स, राइट, जिबरलिक एसिड की वजह से ये बनते हैं। सो द ग्रेप्स आर ट्रीटेड टू जिबरलिक एसिड। जिबरलिन्स हैव अ वैरायटी ऑफ इफेक्ट्स सच एज स्टेम इलोंगेशन, इलोंगेशन कराते हैं, फ्रूट ग्रोथ जैसा कि हमने ग्रेप्स में देखा है, एज वेल एज सीड जर्मिनेशन, जो मैं आपको बताने वाली हूं। सीड्स के पास यू नो मटीरियल होता है विच इज नॉट एक्टिव शुगर, तो जब जिबरलिक एसिड एंटर करता है वो अमाइलेज प्रोड्यूस करता है। सीड के पास स्टार्च होता है, करेक्ट, तो जिबरलिक एसिड एक सीड में एंटर करता है और स्टार्च को ब्रेक डाउन करने के लिए अमाइलेज बनाता है। स्टार्च ब्रेक डाउन होती है, शुगर्स बनती है, बिकॉज ऑफ विच द सीड स्टार्ट्स टू जर्मिनेट। सो आपने देखा ड्वार्फनेस कैसे बढ़ा रहा है, हैव यू सीन कितने बड़े सीड्स हो गए, एंड कैन यू सी इन द थर्ड फोटोग्राफ दैट इट इज कॉजिंग द सीड टू जर्मिनेट बाय ब्रेकिंग डॉर्मेंसी। सो लेट्स मूव अहेड, स्टेम इलोंगेशन, कैन यू सी द शुगर केन हियर, इट विल रियली इलोंगेट द स्टेम। लेट्स गो बैक टू दैट स्लाइड, कैन यू सी द, yeah, so can you see the sugar cane here, it will really elongate. What's happening? Okay, so I'm not going to use the pen here, never mind, we'll use the pen on this side. So can you see the sugar cane there, it's really elongating the stem. So gibberellins are produced, roots and leaves, by gibberellins are produced by the roots and leaves. Gibberellins stimulate growth of leaves in stem. In stem, they stimulate cell elongation as well as cell division. ये देखिए elongation और division करवाते हैं stem में. लंबाई बढ़ाते हैं sugarcane की. They are used to increase the length of the grape stalks. Sugarcane sugar store करता है stem में, तो अगर stem बढ़ रही है sugar increase बढ़ जाएगा, which is very good for the farmer as well as the sugar factory people. Spraying sugarcane crop with gibberellin increases the length of the stem. Stem की length बढ़ जाएगी, internodal elongation होगी. मैंने आपको कितनी बार बोला, please इसको लिख लो, they cause internodal elongation. Nodes बढ़ रहे हैं, internode में elongation हो रही है, because of which जब stem की height बढ़ेगी, stem बढ़ेगी तो, but obviously we will also increase the sugar content. दिख रहा है आपको internodal, ये देखिए एक node यहां है. So let me go back and explain that slide to you. ये रहा एक, ये एक node है, ये दूसरा है, ये maybe ये दूसरा, ये एक. So can you see how much they have elongated? It always increases internodal elongation. Favorite MCQ question. In many plants, both auxins and gibberellins must be present for the fruit to develop. Gibberellins usually हम plants के ऊपर spray करते हैं, जिसकी वजह से fruit development बहुत ज्यादा हो जाती है. Right? So देख रहा है आपको Thompson seedless grapes, हम elongate करते हैं, improve the shape of fruits. They delay senescence, aging. Senescence, पत्तों का पीला होके गिरना, abscisic acid की वजह से उसको delay कर दिया जाता है. And fruit drop नहीं होगा. So the fruits can be left on the tree for an extended selling period. Look at the difference. Can you see the bottom part? Cluster कितना बड़ा हो गया और fruit development कितनी ज्यादा हो गई है. Now let's come to this. This is about germination. Very important. तो पानी अंदर गया. ये एंडोसर्म विथ स्टोरेज है, इसमें जनरली
अमाइलेज आएगी और अमाइलेज जो है वो सारे के सारे ग्लाइकोजन को ब्रेक डाउन कर देगी. सो अमाइलेज को एक्टिवेट करना ताकि वो ग्लाइकोजन को ब्रेक डाउन करे इज द फंक्शन ऑफ जिबरलिंस. सो वाटर अंदर आएगा, वाटर की वजह से जिबरलिंस एक्टिवेट होंगी. यस द एम्ब्रियो सिक्रीट्स जिबरलिंस दैट डिफ्यूज इनटू द एल्यूरॉन और द प्रोटीन लेयर. राइट, एल्यूरॉन और प्रोटीन लेयर जहां वो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम सिक्रीट कर रही है विच विल ब्रेक डाउन. They will break down all the amylase. The amylase will break down and release the nutrients in the form of sucrose, glucose, which will cause root and shoot development. So, gibberellic acid will come, break down the amylase, which will cause, the amylase will cause breakdown of the starch and formation of sugars. So, likh deti hu main. Sabse pehle paani aayega, jiski wajah se gibberellic acid activate hoga, jo jayega amylase ko form karega. अमाइलेज जो है वो आपका स्टार्च को ब्रेक डाउन करेगा. स्टार्च को ब्रेक डाउन करके प्रोड्यूस होगा मोनोमरिक शुगर्स, जिसकी वजह से जर्मिनेशन होगी. इज इट क्लियर? वेरी वेरी सिंपल. सो लेट्स मूव अहेड. बोल्टिंग, कैन यू सी दिस इज कॉल्ड रोजेट. अगर आपने पत्ता गोभी का फूल देखा होगा या कोई भी ऐसी सब्जी देखी होगी, यस, तो दिस इज अ रोजेट. पत्ता गोभी और कैबेज इज अ डायरेक्ट एग्जाम्पल ऑफ अ रोजेट. अगर जिबरलिन ज्यादा हो जाए तो मैंने जैसे आपको पहले कहा था इंटरनोडल इलोंगेशन बढ़ जाती है. क्या बढ़ जाता है? इंटरनोडल इलोंगेशन. सो आपको दिख रहा है ये इतना लंबा हो गया विच इज कॉल्ड एज बोल्टिंग. एक नोड यहां है तो दूसरा नोड यहां तो तीसरा यहां. ये देखिए नोड, कैन यू सी इंटरनोडल डिस्टेंस कितना बढ़ गया? ये देखिए कितना ज्यादा इंटरनोडल डिस्टेंस बढ़ गया, विच इज कॉल्ड एज बोल्टिंग. सो रोजेट फॉर्मेशन जहां द इंटरनोडल डिस्टेंस इज वेरी लेस एंड इट इज लाइक दिस, दिस इज अ रोजेट. वो ब्रेक डाउन हो जाना, रोजेट फॉर्मेशन में इंटरनोडल डिस्टेंस बहुत कम होता है, वो कम हो जाना जिसकी वजह से इलोंगेशन बहुत ज्यादा हो रही है, इज कॉल्ड एज बोल्टिंग. सो GA3 इज यूज टू स्पीड अप द प्रोसेस इन ब्रूइंग इंडस्ट्री. माल्टिंग प्रोसेस, माल्ट बनना, सिंगल माल्ट, डबल माल्ट, स्प्रिंग. जुविनाइल कॉनिफर्स विद GAs हेस्टन्स द मेच्योरिटी पीरियड. जुविनाइल कॉनिफर्स लाइक चिनार का पेड़, देवदार का पेड़, पाइन, साइकस, तो वो जल्दी मेच्योर हो जाते हैं. एंड सबसे इंपॉर्टेंट है बोल्टिंग, इंटरनोडल इलोंगेशन, जस्ट बिफोर फ्लावरिंग बोल्ट करवा देना. बीट रूट में, कैबेज में, मेनी प्लांट्स विद रोजेट हैबिट. तो जितने भी प्लांट्स विद रोजेट हैं, जस्ट बिफोर फ्लावरिंग वो लंबे हो जाते हैं. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. कैबेज को अगर आप देखें, बीट रूट को देखें, पहले वो रोजेट बना के बैठे हुए हैं, बट जस्ट बिफोर फ्लावरिंग वो बोल्ट कर जाते हैं. राइट, सो दैट अलग अलग, सो दैट डिस्पर्सल ऑफ फ्लावर बिकम्स वेरी सिंपल. लेट्स नाउ कम टू साइटोकाइनिन. इससे पहले कि आप आगे बढ़ो, मैं आपको बता चुकी हूं ऑलरेडी कि ऑक्सिन और साइटोकाइनिन की जो रेशो होती है वो प्लांट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है. ऑक्सिन करवाता है रूट डेवलपमेंट और साइटोकाइनिन करवाता है शूट डेवलपमेंट, पर हमेशा रेशो होनी चाहिए. साइटोकाइनिन आर सो नेम बिकॉज दे स्टिमुलेट साइटोकाइनेसिस और सेल डिविजन. साइटोकाइनेसिस, साइटोकाइन्स वर डिस्कवर्ड एज काइनेटिन बाय एफ स्कूग. वेरी इंपॉर्टेंट MCQ. इट नेचुरली अकर्स इन प्लांट्स. काइनेटिन के फॉर्म में साइटोकाइनिन डिस्कवर किया था. साइटोकाइनिन आप देखिए शूट डेवलपमेंट करवाएगा. ये आपका अगर अनडिफ्रेंशिएटेड सेल कैलस है, आप इसको ऑक्सिन दीजिए, रूट डेवलप करवाएगा. साइटोकाइनिन दीजिए, शूट डेवलप करवाना शुरू कर देगा. चलो, सो लेट्स मूव अहेड एंड सी इट एवरीबडी. जियाटिन मतलब जी मेज. मक्कई से जियाटिन निकलता है, फ्रॉम कॉर्न कर्नल्स एंड कोकोनट मिल्क इज अ नेचुरल सब्सटेंस विद साइटोकाइनिन लाइक एक्टिविटीज. कोकोनट मिल्क, ये नेचुरल सब्सटेंस है जियाटिन. कोकोनट में ये एंडोस्पर्म होता है व्हाइट वाला. क्या कहलाता है ये? एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, एंडोस्पर्म. इसका एक दो पार्ट होते हैं, नारियल पानी लिक्विड एंडोस्पर्म और ये वाला जो नारियल का मलाई होती है या नारियल व्हाइट जिसकी चटनी बनती है, इज अ सॉलिड एंडोस्पर्म. देयर आर सम सिंथेटिक कंपोनेंट्स विद सेल डिवीजन प्रमोटिंग एक्टिविटी. नेचुरल साइटोकाइनिन्स आर सिंथेसाइज्ड इन रीजन्स ऑफ रैपिड सेल डिवीजन. राइट्रोल साइटोकाइनिन्स कहां बनते हैं? जहां सेल डिवीजन हो रहा है, एपेक्स में, बड्स में, यंग फ्रूट्स में. उसको बड़ा बनना है, यंग फ्रूट है, छोटे से बड़ा बनना है. एपेक्स है, रूट एंड्स है, यंग है, बड़ा बनना है. रूट एपेक्स, शूट के बड्स, फ्लावर है. सो जहां पे भी सेल डिवीजन ज्यादा होगा, सी माइटोसिस, सी
सच अ ब्यूटिफुल जिफ जल्दी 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 मूव कर रहा है. साइटोकाइनेंस आर प्रोड्यूस्ड, एक्टिवली ग्रोइंग टिश्यू सच एज रूट्स, एम्ब्रियोस, फ्रूट्स, दे वर्क टूगेदर विद ऑक्सिन टू कंट्रोल सेल डिविजन एंड डिफरेंसिएशन. ऑक्सिन्स अगर रेशो में ज्यादा है रूट, साइटोकाइनिन अगर रेशो में ज्यादा है शूट डेवलपमेंट. कम से कम 50 बार एमसीक्यू में आ चुका है. चलिए अपाइकल डोमिनेंस, राइट, ऑक्सिन्स बेसिकली अपाइकल डोमिनेंस करते. दिस इज नॉर्फलॉक आइलैंड ट्री, इट्स ऑल्सो नोन एज अ क्रिसमस ट्री, एरुकेरिया. ये हमेशा एपेक्स में ग्रो करता है, लैटरल ग्रोथ नहीं, क्योंकि इसकी ऑक्सिन्स बहुत ज्यादा डोमिनेंट है. साइटोकाइनेंस ऑक्सिन इंटरैक्ट द कंट्रोल ऑफ अपाइकल डोमिनेंस, अ टर्मिनल बर्ड्स एबिलिटी टू सप्रेस डेवलपमेंट ऑफ एक्सिलरी बर्ड्स. इफ द टर्मिनल बर्ड इज रिमूव्ड द प्लांट बिकम्स बुशी. और आपको पता है यहां टिप पे हमेशा ऑक्सिन होता है जो सिर्फ प्राइमरी ग्रोथ करवाता है. अगर आपने ऑक्सिन को रिमूव कर दिया तभी आपके लैटरल बर्ड्स निकल कर आएंगे और प्लांट को बुशी बनाएंगे. तो हर थोड़ी देर बाद अपाइकल बर्ड को कट करना जरूरी है. आपने अपाइकल बर्ड को कर दिया कट तभी लैटरल बर्ड्स निकल रहे हैं. अपाइकल बर्ड को तभी देखिए, जब भी कट लैटरल बर्ड्स और एक्सिलरी बर्ड्स तभी निकलेंगे अगर आपने अपाइकल बर्ड को कट कर दिया है. एंटी एजिंग इफेक्ट, साइटोकाइनिन स्लो डाउन एजिंग ऑफ सम प्लांट ऑर्गन्स बाय इनहिबिटिंग प्रोटीन ब्रेकडाउन. पत्तों को पीले होने नहीं देता, शूट को विल्ट होने नहीं देता, ब्रेकडाउन रोकता है, एजिंग रोकता है, स्टिमुलेटिंग आरएनए एंड प्रोटीन सिंथेसिस एंड मोबिलाइजिंग न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम नेबरिंग टिश्यूज. नेबरिंग टिश्यू से न्यूट्रिएंट्स लेके आता है, आरएनए सिंथेसिस करवाता है, प्रोटीन सिंथेसिस करवाता है और बिल्कुल भी एजिंग का इफेक्ट नहीं होने देता. सो कैन आई कॉल इट एंटी एब्सेसिक एसिड? व्हाई नॉट. एब्सेसिक एसिड इसका उल्टा काम कराएगा, एजिंग कराएगा, पर यह बिल्कुल भी एजिंग नहीं कराएगा. दिस जिफ इफ यू रिमेंबर इट, आपका साइटोकाइनिन पार है. दे प्ले अ रोल इन साइटोकाइनेसिस, दैट इज सेल डिविजन, न्यू लीव्स, क्लोरोप्लास्ट, लैटरल बर्ड. जहां भी सेल डिविजन होना है, छोटा सा फ्रूट है बड़ा बनना है, रूट है नीचे डीप तक जानी है, लैटरल बर्ड्स बनने हैं, ऊपर की टिप कट कर दी, नीचे से ग्रोथ होनी है. जहां भी सेल डिविजन की वजह से ग्रोथ होनी है यू हैव टू हैव साइटोकाइनिन. सेल प्लेट बननी है, एक सेल था सेल प्लेट बनेगी, दो में डिवाइड होगा. लीव्स को ग्रो करना है, लीव्स में क्लोरोप्लास्ट नहीं उगना है. लैटरल बर्ड एपाइकल नहीं, साइड वाइज ग्रोथ, बुश ग्रो करना है. एडवांटिशियस रूट सिस्टम बनना है. ये कोई स्टेम है, इस स्टेम से रूट निकलनी है. जो भी ऐसा काम होना है इट इज बिकॉज ऑफ साइटोकाइनिन. ये सब लिख लीजिए, डायरेक्ट एमसीक्यू है. न्यूट्रिएंट्स जो इतने भी होते हैं उनका मोबिलाइजेशन करवाता है. सेनेसेंस तभी होता है जब पौधे के पास न्यूट्रिएंट नहीं है. पौधे के पास आयरन नहीं है, सल्फर नहीं है, मैग्नीशियम नहीं है, नाइट्रोजन नहीं है, फास्फोरस नहीं है, पोटेशियम नहीं है. पत्ता पीला नहीं होगा तो क्या होगा? आसपास से न्यूट्रिएंट्स लेके आना और पौधे को ग्रो करवाना इज अ फंक्शन ऑफ साइटोकाइनेंस. एट शूट एंड रूट टिप साइटोकाइनेंस इन्फ्लुएंस मेरिस्टम साइज, राइट. मेरिस्टमैटिक सेल्स बड़े होने चाहिए, स्टेम सेल्स एक्टिविटी प्रोलिफरेट होकर स्टेम का गर्थ बढ़ना चाहिए, जाइलम फ्लोएम डेवलप होना चाहिए, फ्रूट डेवलप होना चाहिए, लीव्स डेवलप होने चाहिए. कौन करवाएगा? टडन टडन, साइटोकाइनिन. एक्सिलरी बर्ड्स शूट टिप देखो तो सही, कितनी अमेजिंग फोटोज है. डायरेक्ट एमसीक्यू आएंगे इन सब में से. चलिए दिखाती हूं एक बार, देन विल कम बैक टू दिस. कहां गए? यस, ये तो हमने कर लिया है, ये भी हमने कर. यस, तो यहां ये देखिए, एक्सिलरी बर्ड का ग्रो करना, अपाइकल बर्ड का ग्रो करना, रूट टिप्स का ग्रो करना, केम्बियम का ग्रो करना ताकि जाइलम और फ्लोएम आए. तो अपाइकल टिप को कट करा तो एक्सिलरी बर्ड ग्रो करेंगे, लीफ ग्रो करेंगे, रूट टिप ग्रो करेगा, जाइलम फ्लोएम ग्रो करेगा. इन सबको सेल डिविजन से ग्रो करना किसका काम है? साइटोकाइनिन. इथिलीन इज अ फ्रूट राइपनिंग हार्मोन. घर में गुआवा लेकर आ जाइए, दो तीन दिन ऐसे ही पड़ा रहेगा, तीसरे दिन पूरे घर में गंदी सी स्मेल फैल रही होगी गुआवा की. दैट इज बिकॉज ऑफ इथिलीन. मैंगोज पकते हैं, स्मेल आती है, दैट इज बिकॉज ऑफ इथिलीन. सो प्लांट्स प्रोड्यूस इथिलीन इन रिस्पॉन्स टू स्ट्रेस. कैन यू सी दिस ब्यूटिफुल जिफ? पहले ग्रीन कलर का है, देखो फिर कैसे रेड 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 हो रहा है. प्लांट्स प्रोड्यूस इथिलीन इन रिस्पॉन्स टू स्ट्रेसेस. एक्चुअली अगर मुझे ये पीले रंग का पत्ता गिराना भी है तो इसको ऐसा नहीं होगा हरा पत्ता में गिरा दूंगी. हरे पत्ते के अंदर नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, पोटेशियम है, मैग्नीशियम है. तो पहले जब ये पत्ता ग्रीन कलर का है, मैं लिख देती हूं,
ये पत्ता जब ग्रीन कलर का है तो मैं इससे सारे न्यूट्रिएंट्स वापस सक करूंगी. ऑल न्यूट्रिएंट्स विल बी टेकन बैक. जब न्यूट्रिएंट्स वापस ले लेंगे तो एक ग्रीन कलर से धीरे धीरे येलो कलर का हो जाएगा. उसके बाद मैं बोलूंगी अब मुझे तेरी कोई जरूरत नहीं है, तो यहां पे एक एब्सिशन जोन बना दूंगी. व्हाट विल आई मेक? आई विल मेक अ एब्सिशन लेयर कि अब तू जा अपने रास्ते, मुझे तेरे से कोई लेना देना नहीं, कट ऑफ. और अपने को प्रोटेक्ट करने के लिए कि कहीं बाहर से कोई बैक्टीरिया कोई डिजीज मेरे अंदर ना आ जाए पौधे के अंदर, अपने को प्रोटेक्ट करने के लिए प्रोटेक्टिव लेयर बना दूंगी. और धीरे धीरे पौधे को ऑक्सीजन, पौधे को वाटर, पौधे को न्यूट्रिएंट्स देना बंद कर दूंगी. तो वो पीला पत्ता गिर जाएगा. ये मैं तभी करती हूं जब मुझे पता है स्ट्रेस आने वाला है. व्हाट इज स्ट्रेस? पतझड़ का मौसम आने वाला है, वाटर लॉस हो जाएगा, पानी नहीं मिलेगा, सब जगह बर्फ जम जाएगी. सो वाटर लॉस होगा, वाटर स्ट्रेस होगा, वाटर लॉस बाय इवेपोरेशन में एक्सेप्ट नहीं कर सकती. तो धीरे से धीरे मैं सारे पत्ते गिरा दूंगी ताकि ट्रांसपिरेशन ना हो. आई विल मेक अ एब्सिशन जोन. तो जब भी पौधे के पास स्ट्रेस आएगा, जैसे सूखा पड़ जाए, फ्लडिंग, मैकेनिकल प्रेशर, इंजरी, इन्फेक्शन, आप धीरे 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 एक पत्ते को, कोई पौधा एक काम करो उसमें झूला टांग दो, तो धीरे धीरे वो टहनी टेढ़ी हो रही है, यू नो. तो सारे पत्ते एक साथ हरे होके नहीं गिर जाएंगे, येलो होते होते दे विल फॉल डाउन. द इफेक्ट्स ऑफ इथिलीन इंक्लूड रिस्पॉन्स टू मैकेनिकल स्ट्रेस, सेनेसेंस, लीव एब्सिशन एंड फ्रूट राइपनिंग. ये फ्रूट राइपनिंग का एग्जाम्पल है. जब भी कभी फ्रूट राइपन हो गया उसके बाद उसकी ग्रोथ को रोकना है. सो ग्रोथ को रोकने के लिए यू रिक्वायर इथिलीन. एब्सिशन, पतझड़, दिस इज एब्सिशन, राइट? अगर मोहब्बतें मूवी देखी है जो शाहरुख खान ऐश्वर्या राय के ऊपर पीले पीले पत्ते फेंक रहा है, वो सब एब्सिसिक एसिड के कमाल हैं. मैकेनिकल स्ट्रेस, राइट? आप धीरे धीरे किसी पेड़ को ऊपर झूला टांग दो, किसी पेड़ पे बहुत ज्यादा बड़ी रस्सी टांग दो, उस पेड़ को इंजर करो, उस पेड़ को पुल करो, तो धीरे धीरे इट विल प्रोड्यूस इथिलीन एंड द प्लांट विल डाई ऑफ. और कभी भी हरा पत्ता नहीं गिरता, पहले हम उससे सारे न्यूट्रिएंट्स वापस खींच लेते हैं. हम मतलब पौधा अपने आप अपने से न्यूट्रिएंट्स वापस ले लेता है, एब्सिशन जोन बनाता है, प्रोटेक्टिव जोन बनाता है और फिर पत्ता गिरा देता है. अब सी, कैन यू सी द फंक्शन ऑफ इथिलीन? कैन यू सी दिस कच्चा टमाटर एंड कैन यू सी दिस टोटली राइप टमाटर? दिस इज व्हाट इथिलीन डज. इज इट क्लियर? राइट? इज इट क्लियर? सो इट इन्फ्लुएंसेस हॉरिजॉन्टल ग्रोथ ऑफ सीडलिंग्स, हॉरिजॉन्टली ग्रो करवाएगा, स्वेलिंग ऑफ एक्सिस, एक्सिस को उगाएगा, एंड अपाइकल हुक फॉर्मेशन एंड डाइकॉट सीडलिंग्स. डाइकॉट के सीडलिंग्स में एपेक्स में एक हुक की तरह ग्रोथ होगी. सेनेसेंस करवाता है पत्तों का पीला पड़ना, पत्ते गिर जाएंगे, एब्सिशन लीव्स एंड फ्लावर्स का, फ्रूट को राइप करेगा जैसे हमने टमाटर में देखा है, रेस्पिरेटरी रेट बढ़ाएगा क्योंकि जल्दी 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 ग्रोथ हो रही है, पत्ता जो है या टमाटर जो है वो ग्रीन से पीला बन रहा है. इट ब्रेक्स सीड एंड बड डॉर्मेंसी. देखिए ये डॉर्मेंट है, इसको ग्रोथ करवा रहा है, जर्मिनेशन. ये और कौन करवाता है? जिबरलिक एसिड. सो जिबरलिक एसिड एंड इथिलीन ब्रेक द सीड एंड बड डॉर्मेंसी, जर्मिनेशन करवाता है. इज इट क्लियर? आ जाते हैं, ये तो हम कर चुके हैं. कहां गई हमारी स्लाइड? ये रही. इट ब्रेक्स सीड एंड बड डॉर्मेंसी, इनिशिएट्स जर्मिनेशन इन पीनट सीड्स एंड स्प्राउटिंग ऑफ पोटैटो ट्यूबर्स. अगर आप आलू को नीचे मिट्टी के डालोगे तो वो जो स्प्राउट करता है, राइट, नया पौधा निकलता है, दैट इज ऑल्सो बिकॉज ऑफ इथिलीन. सो लेट अस मूव अहेड टू एब्सिसिक एसिड. एब्सिसिक एसिड एब्सिशन जोन बनवाएगा पतझड़ के टाइम. आजकल जो मौसम चल रहा है अक्टूबर नवंबर के टाइम, सारे पत्ते गिर जाते हैं बिकॉज सर्दी का मौसम आ रहा है. द प्लांट कैन नॉट टेक एनी स्ट्रेस. स्ट्रेस नहीं ले सकता पौधा, पानी अवेलेबल नहीं है, बर्फ जमने वाली है, बहुत ठंड पड़ने वाली है. सो इट इज बेटर टू फॉल द लीव्स, डेसिडुअस ट्रीज एंड द लीव्स शुड फॉल डाउन, दैट इज बेटर टू सेव इटसेल्फ. अपने न्यूट्रिएंट्स बचा के रखना चाहता है. इट इज अ फंक्शन ऑफ एब्सिसिक एसिड. हेल्प्स प्लांट रिस्पॉन्ड टू एनवायरमेंटल स्ट्रेसेस सच एज फ्लडिंग, drowning, salinity, cold, heat and attack by microorganisms. जहां भी स्ट्रेस है, स्ट्रेस बहुत पानी बढ़ गया है, राइट, ओवर वाटर कर दो पौधे को. रोज एक काम करो, चार बाल्टी पानी डाल दो एक पौधे के अंदर, पांचवें छठे दिन सारे पत्ते पीले, दसवें दिन तक मर जाएगा. ओवर वाटरिंग, फ्लडिंग, पानी मत डालो, धीरे धीरे पत्ते पीले होके गिर जाएंगे. सेलाइनिटी इंक्रीज, सॉल्ट, कोल्ड, हीट, बहुत गर्मी में पत्ते पीले होके गिर जाते हैं. माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ने अटैक कर दिया, हर्बीवोर्स आके सारा खा रहे हैं,
राइट, स्टिमुलेट्स फॉर्मेशन ऑफ प्रोटेक्टिव स्केल्स अराउंड बड्स। देखिए ये बड है, कितना प्यारा बड है इस बड के आसपास, ताकि बड को प्रोटेक्ट कर सको, ताकि अगले साल ये दोबारा हो गए, वरना ये रियल बेचारा छोटा सा जो प्यारा सा बड है ये डीजनरेट कर जाएगा। इज इट क्लियर? ये जो छोटा सा प्यारा सा बड है जिससे अगले साल फिर से ग्रोथ होनी है, जो हमारी वी बायोटॉनिक की फैमिली की तरह है, छोटा सा प्यारा सा बड ये डीजनरेट कर जाएगा। तो इस बड को मैंने स्केल लीव्स बनाकर ब्राउन कलर की कवरिंग से कवर करके रख दिया है, जो पेरिनेशन करवाएगा, ताकि 3-4 महीने बाद जब स्प्रिंग सीजन आए, फरवरी मार्च मौसम अच्छा हो जाए, तब ये ग्रोथ कर सके इन प्रेपरेशन ऑफ विंटर सीजन्स। एब्सेसिक एसिड, इट एक्ट्स एज अ इनहिबिटर ऑफ प्लांट ग्रोथ एंड मेटाबॉलिज्म, इट इनहिबिट्स ग्रोथ, राइट, ऑक्सिन, साइटोकाइन एंड जिबरलिन ग्रोथ प्रमोटर्स, एब्सेसिक एसिड, इथिलीन इनहिबिटर ऑफ ग्रोथ, सीड को जर्मिनेट नहीं करने देगा, इनहिबिट्स ग्रोथ, जिबरलिक एसिड और इथिलीन करवाएंगे, ये नहीं करवाएगा, स्टोमेटा को बंद कर देगा, ताकि वाटर लॉस बाय स्टोमेटा नहीं हो सके, वैसे ही पानी नहीं मिल रहा है, आई डोंट वॉन्ट एनी वाटर लॉस। इट हैज अ इंपॉर्टेंट रोल इन सीड डेवलपमेंट, मेच्योरेशन एंड डॉर्मेंसी, सीड को पूरा डेवलप करवाएगा और मेच्योर करवाकर कवरिंग से कवर करवाकर डॉर्मेंट कर देगा। सीड डॉर्मेंसी बाय एब्सेसिक एसिड हेल्प्स इट टू विदस्टैंड डेसिकेशन, सीड सूखेगा नहीं, अनफेवरेबल कंडीशन में सीड जिंदा रह सकता है। डॉर्मेंसी ब्रेक कौन करेगा? हु विल ब्रेक डॉर्मेंसी? जिबरलिक एसिड। हु विल कॉज? ये कौन करवाएगा जिबरलिक एसिड? डॉर्मेंसी ब्रेक, और डॉर्मेंसी करवाएगा कौन? एब्सेसिक एसिड, राइट। सो विद दैट लेट्स डू सम क्विजेस। आई एम गोइंग टू द साइड, क्विज ऑन योर स्क्रीन्स नाउ, कम ऑन, रीड इट प्रॉपरली, कम ऑन। एपिकल डोमिनेंस कौन करवा रहा है? चलिए जल्दी बताइए। एब्सेसिक एसिड, जिसकी वजह से पौधा बढ़ता ही चला जाएगा, साइटोकाइन इन जिबरलिन और ऑक्सिन इन शूट टिप, कम ऑन, वेरी वेल आंसर्ड। बट ऑब्वियसली मैंने आपको नॉर्फलॉक आइलैंड क्रिसमस ट्री की फोटो दिखाई थी, जो बढ़ता ही चला जाएगा टिपिट्स, बिकॉज ऑफ ऑक्सिन, ग्रोथ हार्मोन दैट स्पीड्स अप, ये वर्ड मैंने यूज किया। चलिए, डबल मॉल्ट, सिंगल मॉल्ट बताया था, ब्रूइंग इंडस्ट्री में मॉल्टिंग कौन करवाता है? काइनेटिन, जिबरलिक एसिड, ऑक्सिन और इथिलीन। जिबरलिक एसिड इलॉन्गेशन, मॉल्टिंग इज कॉज्ड बाय जिबरलिक एसिड। साइटोकाइनेंस क्या है? कम ऑन गाइस, फास्ट, यू नीड टू डू देम वेल। व्हाट आर साइटोकाइनेंस? इस वर्ड का फंक्शन, साइटोकाइनिन, साइटो मीन सेल, काइनिन, कम ऑन, 5, 4, 3, 2, 1 एंड यस, इज अ हार्मोन हूज मेन साइटोकाइनिन, सेल डिविजन, काइनेटिक मूवमेंट, तो सेल डिवाइड, सेल इज द टू सेल्स आर मूविंग अवे, कितने अलग अलग जिफ्स दिखाए थे आपको, वेरी गुड। सो विद दैट वी कम टू द एंड ऑफ द अमेजिंग सुपर कूल सेशन ऑन प्लांट ग्रोथ एंड हॉर्मोन्स। आई होप यू एंजॉयड। दिस इज अ टेलीग्राम ग्रुप, विदाउट फेल ज्वाइन इट, आई प्रॉमिस यू विल नेवर रिग्रेट, इट्स एन अमेजिंग ग्रुप, एंड दिस इज आवर सुपर अमेजिंग टीम। मेक श्योर यू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू अवर अमेजिंग चैनल। सी यू सून इन द नेक्स्ट क्लास, स्टे ट्यून्ड टू आवर चैनल, बाय।